सब गाइस, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जय श्री राधे, जय श्री राम। की हाल चाल है, कैसे आप सभी लोग? आई होप कि सभी बढ़िया होंगे। गाइस अभी मैं बजा रहा था शंख और थोड़ा क्लिप भी डाल दिया आगे। अभी देखो दीदी मेरी पूछे कैसे बजाया जाता है। इसको उधर साइड पकड़ना नहीं, ऐसा ऐसा पकड़ो, ऐसा देखो तो गाइस ऐसा पकड़ा जाता है। दक्षिणास्त्र शंख इसको ऐसा पकड़ा जाता है, उसके बाद बजाया जाता है। और कैसा बजाया हूँ कमेंट करके जरूर बताएं, शंख कैसा बजा है। ये देखो ऐसे नहीं, रुक जाओ दिखाता हूँ आपको, आपके सामने बजा के दिखाता हूँ। तो काफ़ी तगड़ा सांस लेना पड़ता है, काफ़ी जोर लगाना पड़ता है तब जाके शंख बजता है गाइस। और काफ़ी शुभ होता है शंख, घर पे बजना चाहिए और कथा वथा होना चाहिए, घर पे शंख बजाना चाहिए। इसलिए पूजा करने के बाद शंख में बजाता हूँ डेली प्रतिदिन, जब भी पूजा करता हूँ तब बजाता हूँ। तो फाइनली भी थोड़ी देर में रेडी तो हो गया हूँ, दीदी भी रेडी हो जाते नहा धो के। उसके बाद निकलते जाते मामा के घर, खाद वाद बोना, निकलेंगे भी थोड़ी देर में, खाना पानी खाते हैं, नाश्ता करते हैं और निकलते हैं। लस्सी दिखाते हैं उधर का सीन गाइस। फाइनली गाइस आगे पहुँच के यहाँ पे और पूजा हो रहा है अभी चालू, थोड़ी देर में। और नानी यहाँ ही देख लो, तानी पानी लेके जा रही है और मामी उधर साइड लगी। तो दिखाते हैं आपको, भी कथा था होगा, सब कुछ दिखाते गाइस। पहुँच चुके हैं और उसके बाद काम करने जाना थोड़ा, वो भी दिखाते हैं हमारे वीडियो में। गाइस घर से निकला था वहाँ से, मामा के घर से, और आया था खेत वो देखने। और खेत देखने के बाद आ गया घूमने बगीचे में, अरुण भाई भी साथ में हैं और दो लोग उधर देख लो जो कि वीडियो बनाने में लगे हुए हैं। तो रुके हैं, हम 20 मिनट हो गया इधर बगीचे में आके, और गए थे यहाँ पे साउंड वाला था, वो सब भगा दिया हम लोगों ने। तो फाइनली थोड़ी देर में निकलते जा रहे घर के साइड, और पूजा वूजा हो रहा है वो दिखाते हैं। और उसके बाद खाद वाद भूने आऊँगा, उसके बाद निकलेंगे फिर दिखाते गए। तो फाइनली निकलते हैं इधर से, दिखाते हैं। और बगीचा देख लो आप, बैक कैमरे से आपको बगीचा दिखाता है। देखो तो काफ़ी बड़ा है, काफ़ी मस्त बगीचा है, बीच में एक पोखरा भी है, काफ़ी बढ़िया है। पीपल की पेड़ ज़्यादा इधर देख सकते हो। और सरसों की भाई सरसों बोया गया इधर, काफ़ी बढ़िया हुआ है फसल, देख सकते हो आगे, काफ़ी मस्त सीन है। निकलते हैं फिर दिखाते गाइस। देखो तो गाइस पूजा हो चुका है, खत्म हो गई। दीदी बांट इधर प्रसाद, अच्छी है, देखा अच्छी और मुझको भी मिल चुका है। देखो तो अभी सब लोग बैठे हुए हैं, प्रसाद दे बहुत ढेर मिला हुआ सबका। तो मामा आ गए, दिखाते हैं आगे, जाना खाद वाला फिर दिखाते हैं।